बताएं रिसेप्शन किधर का? एक नंबर एक नंबर। हाँ कांटे बहुत बड़ा मुश्किल से क्लियर कांटे ही क्लियर हुआ खाली, बाकी यार्ड बंद है। ये अभी आप लोगों ने पीछे जब जाना ना बड़े आराम से जाना। हम हाँ ये बर्फ जमी भी है, बर्फ जमी भी है, इससे स्लिप हो गई। प्लेटफॉर्म तो निकल है ही नहीं गाड़ी को। ओह